हेलो स्टूडेंट, टुडे वी विल स्टडी फर्स्ट फ्लाइट सेकंड चैप्टर नेल्सन मंडेला लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम इज हिज ऑटोबायोग्राफी। इन दिस चैप्टर वी हैड स्टडीड दैट देयर वाज द नेल्सन मंडेलाज प्लेस सेरेमनी एंड आल्सो अदर टू डेप्यूटी टुक द प्लेज आफ्टर गिविंग लॉट्स ऑफ स्ट्रगल। He spent his 30 years in prison. Now Africa got his first black president. Now there was black people rule. There is no more exploitation by the white people. And also he remembered the old days where he was not allowed to perform or fulfill his obligation for his family and obligation for his country. He said that they were prevented, and if suppose they try, they were isolated or they were prevented. I was not born with a hunger to be free. And here he said that he was born with no hunger of freedom. I was born free. He said that he was born free. उसमें कोई भी हंगर नहीं थी फ्रीडम के लिए। वो जन्मा था तो फ्री जन्मा था। फ्री इन एवरी वे दैट आई कुड नो। फ्री टू रन इन द फील्ड्स नियर माई मदर्स हर्ट। ही सेड दैट ही वॉज फ्री टू रन नियर बाय हिज मदर्स हर्ट। फ्री टू स्विम इन द क्लियर स्ट्रीम। स्ट्रीम यानी कि झरना। ही वॉज फ्री टू स्विम इन द स्ट्रीम that run through in his village. Free to roast mealies under the stars and ride the broad backs of slow moving bulls. He was free ke under open sky ke niche wo jo maize usko roast karke khate. He was free to eat that, and he was free to ride on a back of slow moving bulls. He used to sit on slow moving bull's back. As long as I obeyed my father and abided by the customs of my tribe, and he was abided with the customs. अपनी रीत बातों के साथ वो जुड़े थे। अपने parents को वो obey करते थे, मानते थे। I was not troubled by the law of man or lord. I was not troubled. यहाँ पर जो law बनाए, कानून बनाए थे, उसमें वो कभी भी उसने कभी अपने आप को ट्रबल फील नहीं किया था। इट वॉज ओनली वेन आई बिगेन टू लर्न दैट माई बॉयहुड फ्रीडम वॉज एन इल्यूजन। नाउ लेटर ही रियलाइज दैट हिज बॉयहुड फ्रीडम, जो उसको एक बचपन का जो फ्रीडम मिला था वो एक इल्यूजन यानी एक भ्रम था। वेन आई डिस्कवर्ड एज अ यंग मैन दैट माई फ्रीडम हैड ऑलरेडी बीन taken from me, and when he become young he realized that his freedom already taken from him. usse to uski swatantrata pehle se le li gayi hai. that I began to hunger for it. aur yahan se hi usko ek swatantrata ki ek bhookh jo hoti hai jaag uthi. at first as a student I wanted freedom only for myself, the transitory freedom of being able to stay out at night. Transitory means not permanent. Read what I pleased and go where I choose. He said that he need a freedom as a student. Whatever he want to read, he can read it. But he said that मैं जो भी read करना चाहता हूँ मैं कर सकूँ, और जहाँ पर भी मुझे जाना है वहाँ मैं जाऊँ। जो उसकी पसंद की जगह है वहाँ पर वो जाना चाहते, उसको कहते हैं फ्रीडम। लेटर एज अ यंग मैन इन जोहान्सनबर्ग आई यर्न्ड YEARNED मीन्स लॉन्ग फॉर द बेसिक एंड ऑनरेबल फ्रीडम ऑफ अचीविंग माई पोटेंशियल ऑफ अर्निंग माई कीप ऑफ मैरिंग एंड हैविंग अ फैमिली द फ्रीडम नॉट टू बी ऑब्स्ट्रक्टेड इन अ लॉफुल लाइफ। He desired for basic and honorable freedom which can be achieved with his potential and earning of his keep.
of marrying and having a family. Shaadi aur ek family hona, the freedom not to be obstruct. Obstruct means hinder. एक बाधा बने, एक लोफुल लाइफ के लिए ऐसा कुछ भी बाधा बनना चाहिए नहीं. दैट इज़ द फ्रीडम. बट देन आई स्लोली शो दैट नॉट ओनली वॉज आई नॉट फ्री बट माई ब्रदर्स एंड सिस्टर्स वर नॉट फ्री. नाउ लेटर ही रियलाइज्ड दैट नॉट ओनली हिज बॉयहुड, नॉट ओनली एज अ यंग, नॉट ओनली एज अ स्टूडेंट, कोई भी फ्री नहीं था. उसका बॉयहुड भी एक भ्रम था. वो जब बड़े हो गए तब उसने लगा कि उसका फ्रीडम उनसे ले लिया गया. लेटर ही रियलाइज दैट नॉट ओनली ही बट हिज ब्रदर एंड सिस्टर, उसकी पूरी रेस जो जाती थी वो भी एक बंधन में बंधी हुई थी. देयर वॉज वाइट पीपल रूल. आई शो दैट इट वॉज नॉट जस्ट माई फ्रीडम दैट वॉज कर्टेल्ड. Curtail means reduced, taken away. He thought, he found that not only his freedom curtailed, but the freedom of everyone who looked like I did. Means now he realized that everybody's freedom had been taken away. That is when I joined the Africa National Congress. ANC is the name of government party. And that is when the hunger for my own freedom became the greater hunger for the freedom of my people. Now there was not only hunger for him, hunger for freedom for himself, but it was the hunger for freedom for all the African people. Akele uski ek freedom ke liye nahi, but puri African people ke liye wo freedom ke liye usne wo Congress party ko, यानी कि अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन किया. हम सब जानते हैं कि गांधी जी साउथ अफ्रीका छोड़कर भारत में आए थे. भारत को वो गोरे लोगों से और वाइट पीपल से मुक्त बनाना चाहते थे. एंड दैट इज़ व्हाई ही आल्सो जंप्ड इनटू द पॉलिटिक्स एंड ही आल्सो ज्वाइन द इंडियन नेशनल कांग्रेस. उसने भी देश को आगे आने बढ़ाने के लिए और देश को अंग्रेजों से मुक्त बनाने के लिए उसने भी कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की थी. क्योंकि हमेशा गवर्नमेंट में रहकर ही बड़े बड़े कामों को पूरा किया जा सकता है. इट वॉज दिस डिज़ायर फॉर द फ्रीडम ऑफ माई पीपल टू लीव दियर लाइव्स विथ डिग्निटी एंड सेल्फ रिस्पेक्ट दैट एनिमेटेड माई लाइफ दैट ट्रांसफॉर्म्ड अ फ्राइटन यंग मैन इनटू अ बोल्ड वन. That drove a law-abiding attorney to become a criminal. That turned a family-loving husband into a man without a home. That forced a life-loving man to live like a monk. He stayed in the prison for 30 years. एक संत और महात्मा की तरफ उसने अपनी लाइफ के 30 years अकेले में बिताए थे. So student, एक freedom, hunger for freedom और desire for the freedom, एक फ्रीडम की इच्छा एक इंसान को कितना चेंज कर देती है. हियर ट्रांसफॉर्म्ड अ फ्राइटन यंग मैन इनटू अ बोल्ड वन. एक डरा हुआ सहमा सा लड़का एक बोल्ड वन हो जाता है, बहुत बहादुर बन जाता है. ही बिकेम करेजियस, ही बिकेम बोल्ड. दैट ड्रोव अ लो अबाइडिंग अटर्नी टू बिकम अ क्रिमिनल. कहीं उसको क्रिमिनल जैसे काम करने पड़े, उसको विरोध करना पड़ा अंग्रेजों का. तो एक लो अबाइडिंग पर्सन, जो लो को मानने वाला पर्सन, एक क्रिमिनल बन जाता है. दैट फैमिली लविंग हस्बैंड, एक फैमिली लविंग हस्बैंड, अ मैन विदाउट होम, एक फैमिली को लव करने वाला इंसान, एक बिना घर के उसको रहना पड़ता है. दैट फोर्स अ लाइफ लविंग मैन टू लिव लाइक अ मोंक. तो एक जो फैमिली को और लाइफ को पसंद करने वाला इंसान एक मोंक की तरह अपना जीवन बिताता है. सो दिस इज और दिस हैज़ हैपन्ड बिकॉज ऑफ डिज़ायर फॉर द फ्रीडम. नॉट ओनली हीज डिज़ायर फॉर द फ्रीडम बट डिज़ायर टू फ्रीडम फॉर द पीपल ऑफ साउथ अफ्रीका. आई एम नो मोर वर्चुअस और सेल्फ सेक्रीफाइसिंग देन द नेक्स्ट मैन बट आई फाउंड दैट आई कुड नॉट इवन इन्जॉय द पुअर एंड लिमिटेड फ्रीडम्स. I was allowed when I knew my people were not
फ्री, जब उसको लगा कि वो खुद क्या, उसके लोग भी फ्री नहीं, तब जाके उसने ये कदम उठाया था। और लिमिटेड फ्रीडम के साथ भी उसको वो जीने जीवन जो है वो कर मंजूर नहीं था। एंड ऑल्सो ही फाउंड दैट ही कुड नॉट इन्जॉय द पुअर अनलिमिटेड फ्रीडम। फ्रीडम इज इनविजिबल। द चेन्स ऑन एनी वन ऑफ माई पीपल वर द चेन्स ऑन ऑल ऑफ देम। द चेन्स ऑन ऑल ऑफ माई पीपल वर द चेन ऑन मी। ही सेड दैट द चेन, जो बंधे हुए इंसान, एक इंसान बंधा है, पूरे इंसान बंधे हुए साउथ अफ्रीकन पीपल। एंड ही सेड दैट द चेन्स ऑन द पीपल इज द चेन ऑन हीम, कि वो जो बंधन में बंधे हुए है तो मैं भी अपने आप को, नेल्सन मंडेला कह रहे हैं कि मैं भी अपने आप को चेन में बंधा हुआ मानता हूँ। इनविजिबल मतलब विच इज़ नॉट विजिबल। आई न्यू दैट ऑपरेशर्स मस्ट बी लिबरेटेड जस्ट एज स्योरली एज द ओप्रेस्ड। यहाँ पर ओप्रेशर एंड ओप्रेस्ड दोनों दर्शाए गए हैं। हु आर ओप्रेसर्स? वाइट पीपल आर ओप्रेसर्स। एंड ओप्रेस्ड मीन्स ब्लैक पीपल, ओप्रेसर्स एंड ओप्रेस्ड। अ मैन हु टेक्स अवे अनदर मैंस फ्रीडम इज अ प्रिजनर ऑफ हैट्रेड। He is locked behind the bars of prejudice and narrow mindedness. This line is really a beautiful line. He said that कि जो इंसान दूसरों की freedom ले लेता है, the person who taken away another freedom is also prisoner of hatred. वो खुद भी एक घृणा की दीवार में बंधा हुआ होता है, वो भी एक free नहीं है। यानी कि white people जो oppressors थे वो भी किसकी जेल में बंद है, वो तो अपनी घृणा की जेलों में वो बंद है। ही इज लॉक्ड बिहाइंड द बार ऑफ प्रेजुडाइस। प्रेजुडाइस मीन्स एक घमंड होना, स्ट्रॉन्ग डिसलाइक विदाउट एनी गुड रीजन, कोई भी रीजन ना हो और हेट्रेट करना। सो विदाउट एनी रीजन दे डिसलाइक द ब्लैक पीपल एंड माइंड एंड नैरो माइंडेडनेस। इट मीन्स छोटी उसकी मानसिकता थी कि एक इंसानों को, दूसरे इंसानों को बंधन में, एक बंधन में रखना, उसका फ्रीडम ले लेना, वो भी तो एक शिन है, वो भी तो एक पाप है। और दूसरी बात ये कि अगर वो भी उस पर अत्याचार कर रहे तो वो भी फ्री नहीं है, क्योंकि अपनी घमंड के नशे में वो अपने आप को पैक कर लेते हैं। आई एम नॉट ट्रूली फ्री इफ आई एम टेकिंग अवे समवंस एल्स फ्रीडम। नेल्सन मंडेला saying that he is not free if suppose he has taken someone's freedom, just as surely as I am not free when my freedom is taken from me। तो जैसे वो free नहीं है, उसकी freedom ली गई, तो जिसने ली है उसकी भी freedom, वो भी free नहीं है, उसकी भी freedom उससे ली गई होती है, क्योंकि वो अपने घृणा और घमंड के नशे में अपना जो freedom है गवा देते हैं। The oppressed and the oppressors alike are robbed of their humanity। The oppressed जिस पर अत्याचार होता है वो, and the oppressors जो अत्याचार करते हैं वो, alike are robbed of their humanity। हर कोई अपनी humanity को वो robbed यानी चुरा रहे हैं। एक तो जिसकी white people चुरा रहे हैं वो, और वो भी खुद तो बंधे हैं अपनी hatred में, अपने prejudice में, अपने ही narrow माइंडेडनेस में। सो दिस इज़ रियली ब्यूटीफुल लेसन कि अपने देश को मुक्त कराने के लिए कई सारे इंसानों ने अपने सेक्रीफाइस, जीवन के सेक्रीफाइस, अपने जीवन का बलिदान दे दिया था। इंडियन पीपल ऑल्सो, लाइक मैंने आपको पहले भी कहा था, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, चंद्रशेखर आज़ाद, सुभाष चंद्र बोस, मंगल पांडे, झांसी की रानी, कई सारे ऐसे फ्रीडम फाइटर थे जो अपने देश के लिए लड़े थे। और उसी तरह से नेल्सन मंडेला ने भी अपने पूरे लाइफ में, जीवन में सिर्फ और सिर्फ अपने देश के लिए अपना जीवन व्यतीत किया। पूरे जीवन की उसने अपने 30 इयर्स, तो उन्होंने अपने बहुत ही महत्वपूर्ण जीवन का 30 इयर्स जो था वो अपने जेल में बिताया था। इन दिस वे ही गॉट द फ्रीडम। ही डिड अ लॉट्स ऑफ स्ट्रगल। उसका जन्म और उसकी मृत्यु सिर्फ और सिर्फ देश के लिए था। उसकी मृत्यु अभी 2013 में हुई थी। तो स्टूडेंट, ये है सेकंड चैप्टर
Nelson Mandela. Long Walk to Freedom. Again, I'm telling you, Long Walk to Freedom is an autobiography of Nelson Mandela. उसकी एक ये आत्मकथा है. तो ये फोर्थ पार्ट में हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है. सो यू हैव टू डू दी होमवर्क. इन होमवर्क यू हैव टू राइट द ओरल कॉम्प्रिहेंशन के जितने भी क्वेश्चन आंसर बाकी है पेज नंबर 24 पर. और थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट. थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट के भी जितने भी क्वेश्चन आंसर है वो आपको लिखने हैं. उनमें से जैसे स्कूल हमारा लॉकडाउन पूरा होगा और स्कूल जब खुलेगी इसमें से ही टेस्ट में क्वेश्चन आंसर पूछे जाएंगे. तो उसके लिए अभी आपके पास बहुत सारा समय है. लॉकडाउन है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ 3 पीरियड आपके लिए जा रहे. तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा. अभी ना लेसन देखिए तो प्लीज़ लेसन देख लीजिएगा और होमवर्क टाइम पर कर लीजिएगा और उसके क्वेश्चन आंसर जो भी मिल रहे हैं वो टाइम पर कर लेना. थैंक यू एंड हैव अ nice day.